आज का जो वीडियो है वो रेनी डे पे, मतलब कि बारिश में मैंने सोचा कि बारिश हो रही थी काफ़ी देर से, तो मैंने सोचा यार बैठे बैठे कुछ कर लेते हैं। तो मैंने सोचा कि कुछ फ़ोटोज़ ले लेते हैं जो कि आप लोगों के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होगा। और अगर आपकी साइड भी बारिश हो रही है तो प्लीज़ जल्दी जल्दी अपने छत पे जाइए और ये फ़ोटो सेशन कराइए, जैसे कि मैंने पोस्ट किया है। वैसे डिफरेंट वे में आप भी पोस्ट कर सकते हैं। तो या गाइस आप भी इस बारिश का एंजॉय करिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। और अगर आप चाहते हो और भी वीडियो लाना है ऐसे टॉपिक्स पे तो मैं ज़रूर ले आऊँगी। और या गाइस तो जल्दी जल्दी जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए फ़ोटो को एंजॉय करिए। बारिश में ऐसे साड़ी कपड़ा भिगाना मम्मी से बहुत डांट पड़ती, तो मैंने क्या किया कि चुन्नी लेके और उसके दुपट्टे से मैंने साड़ी वेयर किया है। तो आप मेरा पूरा लुक देख सकते हैं। मैंने टांगरी पहना हुआ है और मेरे से दुपट्टा से पूरा साड़ी बनाया हुआ है, तो काफ़ी सही लग रहा था यार। पसंद आई हो मेरी तरफ हो गाइस, आप भी बारिश में एंजॉय करिए और बारिश में फोटो खींचने का आनंद लीजिए, वीडियोस बनाइए और मेरी इंस्टाग्राम पे फोटो और इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए। सो यार गाइस, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद है और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी जाकर सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ आप वीडियो देखते तो एक लाइक तो जरूर बनता है, एक लाइक करें और वीडियो को कमेंट करिए आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सी देखनी है। अगर आप चाहते हो क्रिएटिव पोस्ट तो मैं वो भी ले आऊँगी। आपके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे।